फ्रेंड्स आप लोगों को बताएं हम कहाँ आए हैं, अपने गांव आए हैं कुल पहाड़। वो सब लोग टैक्सी में बैठ के आ रहे हैं, हम थोड़ा यहाँ कुल पहाड़ का ये लोगो ले लें। ये देखिए हमारा स्टेशन है कुल पहाड़ स्टेशन। यहाँ बहुत सारी भीड़, अब पता बहुत अच्छा विकास भी हो गया हमारे कुल पहाड़ में। कितनी भीड़ है यहाँ, कितनी भीड़। भैया हमें छोड़ के कहाँ जा रहे तुम लोग? वहाँ भी तो लेके चलो, हमारा ना जगह नहीं बची। जाओ पंकज तुम पीछे बैठो, मैं आगे बैठन दो। चलो हम सब लोग बैठ चुके हैं। बोलो पापा जी महाराज।